जरकान ने धीरे से उसका चेहरा हाथों में लिया। इस हवेली का हर पत्थर, हर रोशनी तुम्हारे नाम की है मेरी रानी। मैंने इसे तुम्हारे सपनों की तरह बनाया है, जहाँ कोई तुम्हारी मुस्कान चुरा ना सके। उसके लहजे में इतना अपनापन था कि नूर का दिल हल्का सा कांप गया। वो कुछ कह ही नहीं पाई, बस उसकी आंखों में देखती रही। जरकान मुस्कुराया, फिर बिना कुछ कहे उसे अपनी बाहों में समेट लिया। उसकी गर्म सांसें नूर की गर्दन को छू रही थी और उसका दिल बेकाबू धड़कने लगा। वो मुस्कुराई, थोड़ी शर्माई, मगर कुछ कह नहीं पाई। जरकान ने उसके कान के पास झुककर फुसफुसाया, अब यह हवेली सच में अपनी लग रही है, क्योंकि इसमें मेरी नूर की खुशबू घुल गई है। नूर की सांसें तेज हो गई। वो कुछ बोलने ही वाली थी कि जरकान ने अचानक शरारती मुस्कान के साथ उसकी कमर में हाथ डाला और झटके से उसे उठाकर अपने करीब कर लिया। जरकान, नूर के मुंह से बस इतना ही निकला। उससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, जरकान ने उसे अपनी बाहों में उठाया और कमरे के बीचों बीच बने बड़े मुलायम बिस्तर की ओर बढ़ा। बिस्तर पर हल्के गुलाबी फूलों की पंखुड़ियां बिखरी हुई थीं और ऊपर झूमर की रोशनी से कमरे में सुनहरी चमक फैली हुई थी। जरकान ने मुस्कुराते हुए कहा, देखो, ये सब भी तुम्हारे लिए है मेरी रानी। हर चीज में सिर्फ तुम्हारी ही रंग भरा है। नूर कुछ कहने ही वाली थी कि जरकान हंसते हुए अचानक बिस्तर पर झुका और नूर को अपनी बाहों में लिए हुए दोनों मुलायम गद्दे पर गिर पड़े। गद्दा इतना नरम था कि दोनों थोड़ी देर तक उसी में धंस से गए। नूर के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। आह जरकान, तुमने तो डरा ही दिया मुझे। जरकान जोर से हंस पड़ा। उसकी हंसी में शरारत थी, गर्मजोशी थी और थोड़ा सा प्यार भी छिपा था। अरे मेरी जान, डराया नहीं, बस पकड़ा है ताकि कभी छूटो मत। नूर ने आंखें तरेरी, पर उसके चेहरे पर मुस्कान लौट आई। उसने प्यार से जरकान के सीने पर हल्का सा मुक्का मारा। बदमाश, मुझे लगा कुछ हो गया। जरकान हंसते हुए बोला, अगर कुछ होता भी तो मैं अपनी नूर को कुछ खोने देता। नूर ने सिर झुका लिया। उसके बाल जरकान के चेहरे को छू रहे थे। कमरे में हल्की महक और उनके दिलों की धड़कनों का संगीत गूंज रहा था। बाहर हवा धीमे धीमे बह रही थी। खिड़की के पर्दे लहरा रहे थे और झूमर की रोशनी उन पर पड़ते हुए उन्हें किसी परी कथा जैसा बना रही थी। जरखान ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, जानती हो नूर, जब मैंने हवेली बनाई थी ना, तब बस इतना ख्याल रखा था कि जहाँ जहाँ तुम जाओगे वहाँ तुम्हें सुकून मिले। ये कमरा, ये गद्दा, ये रोशनी सब तुम्हारी हंसी के हिसाब से चुनी है। नूर हल्की सी मुस्कुराई, फिर बोली, तो फिर मेरी हंसी इतनी कीमती है? जरकान ने उसका चेहरा अपने करीब लाकर फुसफुसाया, मेरी जान, तेरी हंसी ही मेरी जन्नत है। उसने नूर की नाक पर हल्की सी चुहल करते हुए उंगली रखी। नूर की हंसी फिर कमरे में गूंज उठी। वो हंसी इतनी प्यारी थी कि जरकान कुछ पल तक बस उसे देखता रहा, जैसे दुनिया की सारी खूबसूरती उसी पल में सिमट आई हो। रात का सन्नाटा हवेली के हर कोने में उतर चुका था। झूमर की हल्की रोशनियां बस धीमी धीमी झिलमिला रही थी। बाहर चांदनी सफेद पर्दे पर अपने परछाई बना रही थी, मानो खुद आसमान भी उन दोनों को चुपचाप निहार रहा हो। नूर ने अपने को जरकान के सीने पर टिका रखा था। उसकी सांसों की गर्मी और जरकान की धड़कनों का संगीत एक लोरी की तरह गूंज रहा था। धीरे से उसने फुसफुसाया, जरकान, आज की रात मैं नहीं चाहती कि तुम कहीं जाओ, बस यहीं रहो मेरे पास। उसकी आवाज इतनी धीमी थी कि वो किसी दुआ जैसी लग रही थी, नरमी भरी, सच्ची और मोहब्बत से लिपटी हुई। जरकान मुस्कुराया। उसने नूर को और करीब खींच लिया। मैं यहीं हूँ मेरी जान, तुम्हारे पास। आज की ये रात, ये चांद, ये हवा सब तुम्हारे हैं। दोनों उसी मुलायम गद्दे पर थे जहाँ अभी कुछ देर पहले हंसी और प्यार के पल सजे थे। अब वही जगह एक सुकून की पनाह बन चुकी थी। जरकान ने नूर को बहुत प्यार से अपनी बाहों में समेट लिया। उसकी उंगलियां नूर के माथे पर घूम रही थी, जैसे हर स्पर्श में कोई अनकही दुआ हो। नूर की पलकें झुककर नींद को आमंत्रित कर रही थी। वो धीरे धीरे जरकान की बाहों में सिमट गई, जहां उसे पूरी दुनिया का सुकून मिल गया था।
जरकान उसके माथे पर झुका, हल्के से चूमा और फुसफुसाया, सो जा मेरी रूह, जब तुम सोती हो तो लगता है जैसे दुनिया थम जाती है। नूर की सांसें अब धीमी और स्थिर थीं। वो गहरी नींद में थी और उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान थी। उस मुस्कान में यकीन था कि जरकान उसके पास है, हमेशा रहेगा। लेकिन जरकान के दिल में कुछ और ही तूफान चल रहा था। वो जानता था कि जल्द ही उसे नूर से कुछ समय के लिए दूर जाना होगा। इंसान बनने की उस कठिन यात्रा के लिए उसे अपनी मोहब्बत से दूरी बनानी पड़ेगी। वो मोहब्बत जो उसकी रगों में बहती थी। उसने अपने दिल पर हाथ रखा। वहां सिर्फ एक ही नाम धड़क रहा था, नूर। वो उसे देखता रहा। उसके बाल जो उसके सीने पर बिखरे थे, उसकी सांसों की हल्की गर्मी जो उसकी त्वचा को छू रही थी, और वो मासूम चेहरा जो अब चैन की नींद में था। उसके अंदर कुछ टूट रहा था। उसकी आंखों से चुपचाप आंसू बह निकले। वो आंसू किसी कमजोरी के नहीं, बल्कि उस बेपनाह मोहब्बत के थे जो अब जुदाई के साए से गुजरने वाले थे। जोर से नहीं, बस बहुत हल्के से उसने नूर को फिर से अपनी बाहों में भर लिया। काश वक्त थम जाए मेरी नूर, उसने बुदबुदाया। काश मैं तुझे कभी ना छोड़ना पड़े। वो जानता था कि उसे अपनी रूह का ये टुकड़ा थोड़े वक्त के लिए छोड़ना पड़ेगा, ताकि वो इंसान बनकर लौटे और फिर कभी उसे अकेला ना छोड़े। उसने नूर की हथेली को अपने दिल पर रखा, जहां उसकी धड़कनें जोरों से चल रही थी। सुनो मेरी जान, वो बहुत धीमे स्वर में बोला, जब मैं यहाँ नहीं रहूंगा तो बस इस दिल की धड़कन को याद करना। इसमें सिर्फ तुम्हारा नाम है नूर। वो कुछ देर तक उसे वैसे ही देखता रहा, हर सांस, हर पल, हर एहसास को अपने दिल में समेटता गया, जैसे ये उसकी जिंदगी की सबसे अनमोल रात हो। नूर की नींद में भी उसका चेहरा जरकान की ओर था, जैसे उसकी रूह भी जानती हो कि वो उसे देख रहा है। वो हल्का सा मुस्कुराई, शायद कोई सपना देख रही थी जिसमें सिर्फ वही दोनों थे और उनका प्यार। जरकान ने नूर की नींद को जरा भी परेशान नहीं किया, बस चुपचाप उसकी पलकों से गिरे एक बाल को हटाया और उसकी हथेली को थामे रखा। रात धीरे धीरे बीत रही थी। चांद की रोशनी खिड़की से होकर उन दोनों पर गिर रही थी और हवेली के बाहर हवाएं जैसे कोई लोरी गा रहे थे। कमरे में हल्की धूप सुनहरी धागों की तरह बिखर रही थी। महकते पर्दों से छनकर आती हवा नूर के बालों को छूती हुई गालों पर गिर रही थी। हवेली के उस आलीशान कमरे में अब बस एक ही आवाज थी, जरकान की धीमी सांसों की और नूर की हल्की खिलखिलाहट की। सुबह जब नूर की आंखें खुली तो उसने देखा वो अब भी जरकान की बाहों में थी। उसका सिर जरकान के सीने पर था, जहां उसकी धड़कनें अब भी मजबूत और लयबद्ध चल रही थी। उसने मुस्कुराते हुए कहा, बहुत धीमे स्वर में, इतना प्यारा लगता है जब सोता है, इतना शांत जैसे कोई बच्चा। वो कुछ पल बस उसे निहारती रही। उसकी पलकों पर नींद की छाया थी, चेहरे पर हल्की सी मुस्कान और बाल हल्के हल्के माथे पर गिर रहे थे। नूर की आंखों में नटखट चमक उभर आई। उसने बुदबुदाया, मुझे नहीं लगता कि तुम आग से बने हो, तुम तो यकीनन चॉकलेट से बने हो, तभी तो इतने मीठे बोल बोलते हो मेरे जादूगर जिन। उसने धीरे से उंगली से जरकान के गाल पर एक लकीर खींची, जैसे किसी चित्रकार ने अपनी पसंदीदा रचना को छुआ हो। फिर उसी अंदाज में शरारत भरे स्वर में बोली, अरे मेरे अकड़ू जिन, जब देखो मुझे डांटते रहते हो, कभी मुस्कुरा भी लिया करो। और तभी वो हंस पड़ी। उसकी हंसी की खनक कमरे में गूंज गई। वो जरकान के शर्ट के कॉलर से खेलते हुए धीरे से झुककर उसके गाल को चूम लेती है, फिर शर्माते हुए जरकान के सीने में मुंह छुपा लेती है। उसकी आवाज हल्की सी दब गई, हाय मेरा बच्चा। उसे लगा जरकान अब भी सो रहा है, इसलिए उसकी हर बात, हर शरारत वो निश्चिंत होकर कहती जा रही थी। लेकिन उसे क्या पता था, जरकान तो बहुत देर से जाग रहा था, बस आंखें बंद कर उसकी हर बात, हर सांस महसूस कर रहा था। जैसे ही नूर ने अपना चेहरा जरकान की शर्ट के अंदर छुपाया, जरकान के होठों पर एक हल्की मुस्कान आई। उसने बिना आंखें खोले नूर को और कसकर अपनी बाहों में भर लिया। नूर चौंक कर उसका सीना छोड़ती है और देखती है जरकान की आंखें खुल चुकी थीं। उसकी गहरी रहस्यमयी आंखों में एक शरारती चमक थी। तो मेरी जान ने आज सुबह इतनी बातें कर ली और मुझे सोने दिया। वो तो बस तुम क्या,
मैं आग से नहीं बल्कि चॉकलेट से बना हूँ। हाँ? तुम जाग रहे थे? अरे नहीं, मैं तो सोते सोते ही सब सुन लेता हूँ। मेरी नूर की हर बात, हर सांस मेरे दिल तक पहुँचती है। वो झुककर उसके बालों में उंगलियां फिराता है और मुस्कुराकर कहता है, और ये भी सुना कि मैं अकड़ू जिन हूँ। नूर की आंखें झुक गई। उसने होठ काटे और धीरे से कहा, वो तो मैं मजाक कर रही थी। मजाक? जरकान ने नकली गुस्से में आंखें तरे रही। तो अब मेरी रानी मुझसे मजाक भी करेगी? वो झूठ मूठ का गुस्सा दिखाते हुए बोला, चलो सजा मिलनी चाहिए। नूर घबरा गई। अरे नहीं जरकान, सॉरी ना। नहीं, जरकान ने उसकी ठोड़ी को उंगलियों से उठाया। अब सॉरी से काम नहीं चलेगा। उसकी आवाज अब बेहद धीमी थी, इतनी पास कि नूर की सांसें नक्सी गई थीं। नूर की सांसें तेज हो रही थीं। उसकी पलकों पे हल्की सी शर्म और मुस्कान दोनों एक साथ थरथरा रहे थे। जरकान तुम, उसने धीमी कांपती आवाज में कहा। जरकान ने झुककर फुसफुसाया। उसकी सांस नूर के गालों से छू रही थी। बस नूर कुछ कह पाती इससे पहले ही जरकान मुस्कुरा उठा। बस यही तो सबसे प्यारा लम्हा होता है, जब तुम कुछ कहना चाहो और मैं तुम्हारी आंखों से सब पढ़ लूं। उसने झटके में उसे अपने करीब खींच लिया। अब उनके बीच कोई दूरी नहीं थी। नूर की धड़कनें उस मुलायम गद्दे पर जरकान की धड़कनों के साथ मिलकर एक अजीब सा संगीत बना रही थीं। जरकान छोड़ो, नूर ने हौले से कहा। उसकी आवाज में डर कम, नरमी ज्यादा थी। लेकिन जरकान ने जवाब नहीं दिया। उसकी नजरों में वो दीवानगी झलक रही थी जो मोहब्बत की हद से भी आगे जाती है। ओए अकड़ू जिन, छोड़ो ना, नूर ने फिर चढ़ाते हुए कहा। इस बार जरकान ने हल्की सी मुस्कान के साथ उसकी बात के जवाब में बस इतना किया। धीरे से उसके होठों पर अपनी उंगली रखी और फुसफुसाया, अब नहीं, अभी नहीं, तुमने मुझे अकड़ू कहा था ना। नूर की आंखें फैल गई। अरे नहीं, वो तो मैं, पर बात अधूरी ही रह गई क्योंकि जरकान ने उसे हल्के से चूमा। एक ऐसा चुंबन जो सजा नहीं बल्कि उस प्यार की मोहर थी जो शब्दों से परे था। अब बोलो, जरकान ने हंसते हुए कहा। अकड़ू हूँ या मीठा? नूर की हंसी फिर कमरे में गूंज उठी। वो उसकी छाती पर हल्के से मुक्का मारती हुई बोली, नहीं तो मैंने तो कुछ नहीं कहा। अच्छा जी, तो फिर ये अकड़ू जिन किसके लिए कहा गया था? नूर ने होंठ दबाए हंसी रोकने की कोशिश की। वो तो बस मुंह से निकल गया। जरकान ने मुस्कुराते हुए उसकी नाक पर हल्की सी चुटकी ली। अब बोलो, अकड़ू जिन हूँ या तुम्हारा मीठा चॉकलेट? नूर हंस पड़ी। तुम मेरे मीठे जिन हो और थोड़ा अकड़ू भी। जरकान ने मुस्कुराकर उसे फिर अपनी बाहों में भर लिया। बस यही सुनना था मेरी जान, बस यही। जरकान ने महसूस किया नूर के गुलाबी गाल अब बर्फ की तरह ठंडे हो चुके थे। बाहर से आती वो पहाड़ी हवा उसके चेहरे को छू कर जा रही थी और नूर हल्का कांप उठी। जरकान ने तुरंत उसे और कसकर अपनी बाहों में भर लिया। उसका स्पर्श इतना गर्म था कि नूर की सारी ठंड जैसे उसी में सिमट गई हो। उसने उसके कान के पास झुककर फुसफुसाया, क्या हुआ मेरी जान, ठंड लग रही है क्या? नूर ने आंखें मूंद ली और धीरे से कहते हुए सरे लाए। उसकी सांसें जरकान के सीने से टकरा रही थी और वो खुद को उसके और करीब खींच लाई, जैसे उस गर्मी में उसे अपनी पूरी दुनिया मिल गई हो। जरकान हल्के से मुस्कुराया। उसके चेहरे पर एक शफकत भरी कोमलता थी। उसने नूर को और अपने अंदर समेटते हुए कहा, आ जाओ मेरी नन्ही सी जान, मैं हूं ना, अब कोई ठंड तुम्हें छू भी नहीं पाएगी। नूर ने अपनी नाक जरकान के सीने में छुपा ली। उसकी सांसों से जरकान के त्वचा पर हल्की गर्माहट फैल गई। उसने आंखें मूंदी और बेहद धीमी आवाज में बोली, तुम्हारे पास रहकर सब ठीक लगता है। नूर जरकान के सीने से लगी थी, उसकी धड़कन को महसूस कर रही थी, वो धड़कन जो अब उसके नाम से बंध चुकी थी। थोड़ी देर बाद नूर ने कांपती आवाज में पूछा, जरकान? जरकान में उसकी कमर को हल्के से थामे रखा। जान बोलो, मैं सुन रहा हूँ। जरकान ने उसकी लटों को कानों के पीछे सरकाते हुए मुस्कुरा कर कहा, बस यहीं रहो मेरी बाहों में हमेशा के लिए। नूर की आंखों में नमी थी पर उनमें प्यार की रोशनी भी थी। उसने धीरे से कहा, तुम कब जा रहे हो?
ये सुनते ही जरकान का दिल जैसे किसी ने जकड़ लिया। उसने बिना कुछ बोले नूर को अपने सीने से और कसकर लगा लिया। उसकी सांसें गहरी हो गईं, मानो वो इस बाल को अपने रूम में कैद करना चाहता हो। उसने बहुत धीमे से कहा, जान। उस दिन नूर ने उसकी टी शर्ट को पकड़ा और बोली, जरकान तुम जाओ, मेरी फिक्र मत करना, ठीक है? मैं तुम्हारी राह देखूंगी रोज। उसकी बातों में जो मासूमियत थी उसने जरकान के सीने को भीतर तक हिला दिया। वो पल भर के लिए सहम गया, फिर उसकी आंखें भर आईं। उसने नूर का चेहरा अपने दोनों हाथों में लिया और बोला, हाय मेरा बच्चा, मेरी जान, तुम समझती क्यों नहीं? उसकी आवाज में दर्द था, पर प्यार और भी गहरा। काश मैं तुम्हें अपने दिल में छुपा कर ले जा पाता, तुम्हें इस जुदाई से दूर रख पाता, पर क्या करूं जान, क्या करूं? नूर उसकी आंखों में देख रही थी, जिनमें दर्द भी था और वादा भी। उसने जरकान की उंगलियों को पकड़ा और उन्हें अपने गालों पर रखा। मैं जानती हूँ जरकान, तुम लौटोगे। जरकान ने उसकी बात सुनते ही उसे फिर अपनी बाहों में भर लिया। उसकी पकड़ अब और गहरी हो गई थी, जैसे वह नूर के हर एहसास, हर सांस को अपने भीतर समेट लेना चाहता हो। उसने नूर के पूरे चेहरे पर हल्के हल्के चुंबन दिए, उसकी पलकों पर, उसके माथे पर, उसके होठों के किनारे पर। हर चुंबन में एक वादा था, एक कसक थी और एक बेकरारी भी, जैसे वो कह रहा हो, मैं जाऊंगा पर लौटकर सिर्फ तुम्हारे पास ही आऊंगा। ओ जान, जरकान की आवाज में भारीपन था। मैं इतनी जल्दी नहीं जाऊंगा, सुन रही हो? जब तक तुम्हारी सांसों में मेरा नाम है, मैं कहीं नहीं जा सकता। नूर की आंखें फिर भी घाईं। उसने अपना चेहरा जरकान के सीने में छुपा लिया। जरकान ने उसके सिर पर अपने होंठ रखे और फुसफुसाया, जब तक मैं हूं, कोई जुदाई हमारे बीच नहीं आ सकती। उस पल हवेली की खिड़की के बाहर हवा धीरे धीरे बह रही थी और अंदर दो रूहें, एक इंसान और एक जिन, एक ऐसे वादे में बंध चुकी थी जिसे ना वक्त तोड़ सकता था ना दूरी। जरकान ने नूर का चेहरा अपने दोनों हाथों में लिया, उसकी आंखों में गहराई तक झांका। बच्चा, सुन रही हो ना? उसकी आवाज बहुत धीमी थी, मगर उसमें हजार भाव छिपे थे। नूर ने उसके सीने से लगे हुई धीरे से कहा। जरकान ने उसकी लट को कान के पीछे सरकाते हुए कहा, जब मैं जाऊंगा तो खाना टाइम से खा लेना प्लीज। तुम जानते हो ना, जब तक मैं खुद तुम्हें नहीं खिलाता तुम ठीक से खाते नहीं। तुम्हारी आदत मुझे अंदर तक तोड़ देती है नूर। नूर ने उसकी आंखों में देखा। वो वही नूर थे जो पहले हंसते हुए जरकान को चिढ़ाती थी, पर अब उसकी पलकों पर आंसू झिलमिला रहे थे। वो बस चुपचाप उसे सुन रही थी। जरकान ने आगे कहा, वादा करो मेरी जान, अपना पूरा ध्यान रखोगी। जब मैं तुम्हारे पास नहीं रहूंगा तब भी बहुत काम मत करना और बाहर का काम भी किसी पर छोड़ देना। और सबसे जरूरी बात, वो थोड़ा रुका, उसकी आवाज भारी हो गई। रोना मत नूर, प्लीज। नूर की आंखें भर आईं। उसने होंठ काटे ताकि आवाज बाहर ना निकले, लेकिन फिर भी उसके गालों पर आंसू बह निकले। जरकान, उसकी आवाज कांप रहे थे। जब जब तुम्हारे याद आएंगे तो आंसू तो आएंगे ही ना। मैं उसे कैसे रोकूं? वो तो अपने आप निकल पड़ते हैं। जरकान ने तुरंत उसका चेहरा थाम लिया। उसकी उंगलियों से नूर के आंसू पूछते हुए बोला, नहीं नूर, ये सब मैं नहीं सुनना चाहता। उसकी नजरें गहरी थीं, दर्द से भरी हुई थीं। मैंने कहा ना, तुम नहीं रहोगी, समझी? इसे मेरे ऑर्डर की तरह मानो। तुम्हारा एक आंसू भी गिरा तो वो सीधा मेरे दिल में चुभेगा।
नूर अब खुद को रोक नहीं सकी। उसने सिसकते हुए कहा, जरखान, तुम समझते क्यों नहीं? जब तुम नहीं होते ना तो सांस लेना भी मुश्किल लगता है। तुम्हारे बिना हर चीज अधूरी लगती है। जरखान की पलकों के नीचे कुछ टूट गया था। उसने अपनी आंखें बंद की, गहरी सांस ली और फिर अचानक नूर को कसकर अपनी बाहों में भर लिया। बस अब कुछ मत बोलो, वो बुदबुदाया। मुझे तुम्हारी हर बात, हर धड़कन, हर सांस याद है। अब सिर्फ ये पल है जो मैं अपनी रूह में समेट लेना चाहता हूँ। नूर का चेहरा उसके सीने से लगा हुआ था। उसके आंसू जरखान की शर्ट में समा गए थे। वो चुपचाप रो रही थी और जरखान उसकी पीठ को धीरे धीरे सहला रहा था। जान, उसने बहुत प्यार से कहा, अगर मैं थोड़ा दूर भी जाऊं तो समझ लेना मैं हवा बनकर तुम्हारे आसपास ही हूं। तुम्हारी हर सांस में, तुम्हारी हर धड़कन में। नूर ने सिर उठाया। उसकी आंखें लाल हो चुकी थीं। तुम झूठ बोलते हो ना? उसने धीमे से कहा। तुम कहोगे कि जाओगे थोड़े दिन के लिए, पर फिर बहुत देर तक नहीं लौटोगे। जरखान की मुस्कान दर्द से भरी थी। शायद, उसने कहा, पर याद रखना, जब भी तुम्हारी पलकों पर आंसू आएंगे मैं वो आंसू छूने जरूर आऊंगा। नूर ने कुछ नहीं कहा, बस उसे और कसकर गले लगा लिया। उस पल न वक्त था न दूरी, बस दो रूहें थीं जो जुदाई से पहले एक दूसरे में समा जाना चाहती थी। कमरे के बाहर सुबह की हल्की रोशनी फैल चुकी थी, पर उनके लिए अभी रात जैसी खामोशी थी, जहां सिर्फ उनकी सांसों की आवाज थी और उनके दिलों की धड़कनों में वही एक नाम, नूर, जरखान।